आइए भी फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन का कंप्लेन है कि ये मशीन पानी नहीं ले रहा है। हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं इनलेट वाल्व को अभी चेंज करने के लिए आए हैं। कस्टमर यहाँ पे नया वाला यहाँ पे इनलेट वाल्व लिया हुआ है, वो चेक कर रहे हैं कि ये पूरा ओरिजिनल है कि नहीं है। और पुराना वाला हमारे हाथ में है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो पुराना वाला और नया वाला दोनों यहाँ पे सेम है। तो कंपनी से आता है तो 100% एकदम इसका सेम मिलेगा आप लोगों को क्वालिटी। हम लोग फाइनली इसको लगा के चालू कर लेते हैं वॉशिंग मशीन। यहाँ पे देख सकते हैं प्रोग्रामिंग चल रहा है और पानी भी ये मशीन 100% ले रहा है। तो अब इस मशीन में कोई दिक्कत नहीं है और कपड़ा भी धो रहा है आराम से। तो अगर पानी का दिक्कत होता है तो यही चेंज होगा।